अल्लाह के बनाए ये जानवर जब भी उबासी लेते हैं तो कितने खतरनाक लगते हैं। सबसे पहले पेलिकन जो हर वक्त खाने के मूड में रहता है, वो उबासी लेते वक्त अपना मुंह ऐसे खोलता है मानो इंसान को ही खा जाएगा। फिर आती है बिल्ली, वैसे तो बहुत मासूम लगती है लेकिन जब उबासी लेती है तो बिल्कुल डरावनी बन जाती है। अब बात करें गोरिल्ला की। गोरिल्ला जब भी उबासी के लिए मुँह खोलता है तो देखो कितना खतरनाक दिखता है। आखिर में आता है हमस्टर। ये क्यूट सा जानवर उबासी लेते वक्त बिल्कुल एक मोस्टर की तरह लगता है। बेशक अल्लाह बेहतरीन बनाने वाला